बेहतरीन दानेदार चिकन कोरमा बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी जरूर देखें। एक खुला बर्तन ले, पतीला या कढ़ाई, उसमें ऑयल डाल दें। फाइन चॉप अनियन डालकर लाइट गोल्डन ब्राउन करेंगे। गरम मसाले, तेज पत्ता, लौंग, हरी इलायची तोड़कर डालेंगे और जीरा, ये सभी ऑयल में डालना है। चिकन अच्छे से वॉश करके डालेंगे। पहले फ्राई कर लेंगे ऑयल में। जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे और भून लीजिए। जैसे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला डालकर अच्छे से मिला दें। थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स करें और चिकन टेंडर करने के लिए 10 मिनट कवर करके पकाएंगे। ये कुछ गरम मसाले, जायफल, जावित्री, बड़ी इलायची, दालचीनी, हरी इलायची, इनका एक फाइन पाउडर